संजना जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। बड़े ही प्यार से सिर्फ आपके लिए बनाया है। संजना जी, कभी ये मत सोचिएगा कि हम आपको याद नहीं करते हैं। सुबह शाम संजना जी आपका ही नाम लेते हैं। तुम्हारे सिवा इश्क किसी से कैसे हो जाएगा। संजना जी, तुम्हारे सिवा किसी और से इश्क कैसे हो जाएगा। चाहे 1000 बार दिल दुखा दो, जुबान पे सिर्फ तेरा ही नाम आएगा। जुबान पे सिर्फ संजना जी तुम्हारा ही नाम आएगा। आई लव यू संजना जी।